आज हमारे पास डेल का लैपटॉप है, डेल लैटिट्यूड 3420। तो आज हम इसमें NVMe का इंस्टॉलेशन करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें जो बैटरी का कनेक्शन है वो हटाएंगे। एक बार आपको बैटरी का कनेक्शन दिखाता हूँ। ये बैटरी है इसका कनेक्शन हम हटा देंगे। ये इसका कनेक्शन हमने यहाँ से हटा दिया, अलग कर दिया इसको। और इसको हटाने के बाद में यहाँ पे स्क्रू दे रखे हैं, ये सेंटर वाला स्क्रू, इसको देखो खोल लेंगे एक बार। ये हमें खोल लेना है इसमें से। तो ये हमने खोल लिया। और कंपनी ने देखो ये हीटसिंक दे रखी है इसके लिए, तो ये हटा देना है। ये इसमें से हम कंपनी ने देखो हीटसिंक दे रखी है इसके लिए, रबड़ का थर्मल पैड दे रखा है, तो इसका यूज़ करेंगे हम अभी। ये हम इसको यहाँ इस तरह सेट कर देंगे कि ये वाला जो थर्मल पैड है यहाँ पर आ जाए, उससे हीटिंग को ऑब्जर्व कर लेगा ये। और ये हमने इसमें लगा दिया है। और ये इसका स्क्रू टाइट कर देंगे हम इसमें से। ये इनकी SSD लग चुकी है NVMe। अब कस्टमर कह रहे हैं कि मेरा डेटा इसमें रहना चाहिए। अब डेटा रहना चाहिए तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि ये जो हार्ड ड्राइव की जो केबल है हम इसको निकाल देंगे। केबल इसमें जा रही है, हम इसको अलग कर देंगे और टेप से चिपका देंगे विंडो डालते समय, जिससे कि वो डिस्टर्ब नहीं हो उनका डेटा। ये हमने इनकी हार्ड ड्राइव वाली केबल बिल्कुल अलग कर दी है। और NVMe SSD लग चुकी है। और ये बैटरी का कनेक्शन हम वापस से कर देंगे इसमें। और विंडो इंस्टॉलेशन अब इनकी शुरू कर देंगे बस। दो हिंज वाले स्क्रू लगा देंगे। और बस ये इनके हिंज वाले स्क्रू लगा देंगे। और अब हम इसमें विंडो इंस्टॉलेशन शुरू कर देंगे भैया का। आपको मैं NVMe SSD अंदर एक बार दिखवा देता हूँ इसमें। ये देखिए इनके जो SSD है वो यहाँ पर शो हो चुकी है 256 GB की। आप भी अपने लैपटॉप के लिए मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा एड्रेस है विनायक कंप्यूटर G73 ग्राउंड फ्लोर राइसर प्लाजा जयपुर। थैंक्स फॉर वॉचिंग।